Namaste Gurukulians, how are you students? Hope you will be fine. I am Subhas. Today we will study class 12th accountancy. As you know that chapter 3rd admission of a partner is going on, so we will continue the same chapter. Today we will discuss new topic, that is new partner's capital is not given in the questions. The new partner will bring capital in cash, but it will not be given in the question. You have to calculate. In the question, it will be given that new partner brings proportionate capital. For example, there are two partners, see here, A and B. And their capitals, after all adjustments, after preparation of capital accounts, closing balances of capitals, of A and B are 40,000 and 20,000. A new partner C is admitted for 1/4 share. A and B distribute in the ratio of 2:1. Okay? These are the closing capitals after all adjustments. A and B distributing in 2:1. They admit C by 1/4 share, and it is given that C will bring his capital proportionately. So first of all, you will calculate total capital of the firm on the basis of A and B. The capital of A and B is 40,000 plus 20,000, that is 60,000. And this 60,000 capital is of 3/4 share, because total share is 1, C is given 1/4, remaining 1 minus 1/4, that is 3/4. So this capital is for 3/4 share. So on this basis, total capital will be into 4/3. C will bring his share, C share is 1/4, so multiply it 1/4, so that is 20,000. So in this way, C will bring rupees 20,000 for his capital, that is proportionate capital. So you will calculate according to this. See, I solved a question. Open the book. This is the book, D.K. Goyal, new book. It is illustration number 78. See, open page number 4.97. Illustration 78. There are two partners, Abhir and Divya, who are sharing profits in the ratio of 3:1. A new partner, Vibhor, is admitted for 1/5 share. The balance sheet of Abhir and Divya is given. See, creditors 2,20,000, employees provident fund, investment fluctuation fund, general reserve, capitals of Abhir, Divya. Asset side, cash at bank, debtors less provision, stock, investments given. They decided to admit Vibhor on 1st April 2017 for 1/5 share. You are required to prepare revaluation account, partners capital accounts, and balance sheet. So first you will prepare revaluation account. See the adjustments. A. Vibhor shall bring 80,000 as his share of goodwill premium. So when new partner brings his share of goodwill in cash, the entry is bank account debit to premium for goodwill 80,000. And this amount, this premium brought in by new partner, is transferred to old partner's capital accounts in sacrificing ratio. Here old ratio is 3:1. Vibhor is admitted for 1/5 share. No other information is given, so the old ratio will be treated as sacrificing ratio. So sacrificing ratio is 3:1. So you will transfer it to old partner Abhir and Divya in sacrificing ratio, that is 3:1. So premium for goodwill debit 80,000 to Abhir's capital, to Divya's capital 60,000, 20,000, the ratio is 3:1. Okay,
सेकेंड एडजस्टमेंट, स्टॉक वॉज ओवरवैल्यूड बाई 20,000, सी इन बैलेंस शीट स्टॉक इज 3 लाख. तो दिस 3 लाख इज ओवरवैल्यूड बाई ₹20,000. ये 20,000 रुपये ज़्यादा है, इसका मतलब रियल में अब 20,000 कम है. तो स्टॉक इज रिड्यूस्ड बाई ₹20,000, तो यू विल रिकॉर्ड टू द डेबिट ऑफ रिवैल्यूएशन अकाउंट टू स्टॉक. ओके, सी ए डेटर हुज ड्यूज ऑफ ₹5,000 वर रिटन ऑफ एज बैड डेट्स. एक डेटर था जिसके 5,000 रुपये थे, वो बैड डेट्स हो गए थे, हमने राइट ऑफ भी कर दिए थे. पेड ₹4,000 इन फुल सेटलमेंट. अब उसने 4,000 पे कर दिए फुल सेटलमेंट में, तो मनी इज रिसीव्ड, वी विल डेबिट बैंक अकाउंट टू बैड डेट्स रिकवर्ड. बिकॉज दिस इज इनकम, तो वी विल रिकॉर्ड टू द क्रेडिट ऑफ रिवैल्यूएशन, बैड डेट्स रिकवर्ड अकाउंट डेबिट टू रिवैल्यूएशन अकाउंट. तो यू विल रिकॉर्ड टू द क्रेडिट बाई बैंक बैड डेट्स रिकवर्ड 4,000. ओके, डी 2 months सैलरी एट द रेट ऑफ 6,000 पर मंथ वॉज आउटस्टैंडिंग. तो टोटल आउटस्टैंडिंग सैलरी इज 12,000, 6,000 इंटू 2, इट इज ए लाइबिलिटी, लाइबिलिटी इज इंक्रीज, तो यू विल रिकॉर्ड टू द डेबिट ऑफ रिवैल्यूएशन अकाउंट टू आउटस्टैंडिंग सैलरी. तो बैलेंस दिस रिवैल्यूएशन अकाउंट, टोटल ऑफ डेबिट 32,000, राइट द सेम टोटल हेयर, डिडक्ट 4,000, दिस इज द लॉस ऑन रिवैल्यूएशन 28,000. तो डिस्ट्रीब्यूट दिस लॉस इन प्रॉफिट शेयरिंग रेशो विच इज 3:1, तो 21,000, 7,000. ओके, 28,000 इंटू 3/4 एंड 1/4. नाउ प्रिपेयर पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट्स. प्रिपेयर 3 columns, अभिर, दिव्या एंड न्यू पार्टनर विभोर. तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल शो द ओपनिंग कैपिटल्स. सी कैपिटल बैलेंस इज इन बैलेंस शीट 6 lakh, 4 lakh. Then loss on revaluation, entry for this is Abhir debit, Divya debit to revaluation. So partners capital are debit, record to the debit to revaluation 21,000, 7,000. Okay, next see the balance sheet. Employees provident fund is given, it is a liability, क्योंकि ये पैसा employees का है, उनकी salary में से deduct होता है हर month. When employees will retire, it will be paid to them. So it is a liability, it will be shown in next balance sheet. Next is investment fluctuation fund 1 lakh. Ye reserve hai, undistributed profits hai. Now see the asset side. Investments, ab jo amounts mein hai, wo book value hai 5 lakh. Market value 4,40,000. तो इन्वेस्टमेंट्स की मार्केट वैल्यू 60,000 कम हुई है, तो ये जो लॉस है 60,000 का, ये हम इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड से एडजस्ट करेंगे. 1 लाख है इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड में, 60,000 लॉस एडजस्ट होने के बाद कितना बचा, 40,000. तो यू विल डिस्ट्रीब्यूट 40,000 इन ओल्ड रेशियो इन ओल्ड पार्टनर्स. सी हियर बाई इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड 40,000 इन 3:1 ओल्ड रेशियो, 30,000, 10,000. नेक्स्ट जनरल रिजर्व 1,20,000, तो डिस्ट्रीब्यूट इन ओल्ड पार्टनर्स इन ओल्ड रेशियो, तो बाई जनरल रिजर्व 90,000, 30,000, इट इज 120 इन ओल्ड रेशियो 3:1. वी हैव पास्ड एंट्री फॉर गुडविल, दिस इज अभिर एंड दिव्या आर क्रेडिट, तो रिकॉर्ड टू द क्रेडिट बाई प्रीमियम फॉर गुडविल 60,000, 20,000. दिस जनरल एंट्री वी हैव ट्रांसफर टू द कैपिटल अकाउंट. Now, it is given that Vibhor, new partner, see adjustment E, last adjustment. Vibhor was to bring in capital to the extent of 1/5 of the total capital of the new firm. जो Vibhor है नया partner, वो नई firm की total capital का 1/5 share वो capital में लेके आएगा. तो first of all, कैलकुलेट टोटल कैपिटल ऑफ द न्यू फर्म. पहले आप बैलेंस कीजिए अभिर और दिव्या के अकाउंट्स का. ये टोटल किया 7,80,000, 4,60,000, राइट द सेम टोटल हेयर, ये अमाउंट लेस कर दो 21,000, 7,000. तो रिमेनिंग बैलेंस इज 7,59,000, 4,53,000. ये बैलेंस है 7,59 एंड 4,53,000.
टोटल 212. ओके, न्यू पार्टनर विभोर इज एडमिटेड फॉर 1/5 शेयर. तो ये जो कैपिटल है 12,12,000, ये 4/5 की कैपिटल है क्योंकि टोटल शेयर इज 1 में से विभोर को पे किया 1/5, तो बैलेंस इज 4/5. तो ये जो कैपिटल है ये 4/5 शेयर के लिए है, 12,12,000. 4/5 शेयर की कैपिटल, टोटल कैपिटल कितनी होगी, इनटू 5/4. तो दिस इज द टोटल कैपिटल ऑफ द फर्म एंड वी बोर न्यू पार्टनर विल ब्रिंग 1/5 शेयर. तो 1/5 ऑफ दिस इज इनटू 1/5, तो डिवाइडेड बाय 4, 3,03,000. तो न्यू पार्टनर विभोर विल ब्रिंग 3,03,000 एज कैपिटल. तो रिकॉर्ड बैंक अकाउंट डेबिट टू विभोर्स कैपिटल, तो यू विल रिकॉर्ड क्रेडिट बाय बैंक 3,03,000. तो टोटल सेम 3,03,000, टू बैलेंस शीट 3,03,000. ओके, तो इन दिस वे न्यू पार्टनर विल ब्रिंग प्रोपोर्शनेट कैपिटल. नाउ एट लास्ट प्रिपेयर बैलेंस शीट, क्लोजिंग बैलेंस शीट. सी हियर, ओपनिंग बैलेंस शीट, फर्स्ट टेक लाइबिलिटी साइड, क्रेडिटर्स 2,20,000, सेम, नो चेंज. एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड 1,00,000, यू विल रिकॉर्ड द सेम एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड ईपीएफ 1,00,000. देन इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व डिस्ट्रीब्यूटेड, जनरल रिजर्व डिस्ट्रीब्यूटेड. देन कैपिटल बैलेंस यू विल रिकॉर्ड क्लोजिंग दीज बैलेंस 7,59,453,3,03,000. दीज आर द क्लोजिंग बैलेंसेज ऑफ कैपिटल्स. नाउ असेट साइड, कैसेट बैंक, सी इन बैलेंस शीट 1,40,000 बैलेंस एट बैंक. 4,000 के लिए वो बैड डेब्ट्स रिकवर्ड हुए बाय बैंक. वो एडजस्टमेंट थी ना, एक डेटर्स था जिसके 5,000 के डेटर्स थे, वो बैड डेब्ट्स हो गए थे, राइट ऑफ कर दिए. नाउ ही पेड ₹4,000 इन फुल एंड फाइनल पेमेंट. तो 4,000 दिस अमाउंट इज रिसीव्ड. 80,000 इज रिसीव्ड फॉर गुडविल. न्यू पार्टनर ब्रॉट दिस अमाउंट बैंक डेबिट 80,000 एंड 3,03,000 ब्रॉट इन बाय विभोर एज कैपिटल बाय बैंक. तो एड ऑल दिस अमाउंट्स, इट इज 5,27,000. दिस वन 5,27,000. ओके, नेक्स्ट डेटर्स 6,50,000 लेस प्रोविजन 50, सेम, नो चेंज. देन स्टॉक 3,00,000, एडजस्टमेंट थीटा इज ओवर वैल्यूड बाई 20,000, तो कम हुआ है, तो 20,000 कम कर दो, 2,80,000. देन इन्वेस्टमेंट्स की जो मार्केट वैल्यू है यू विल रिकॉर्ड 4,40,000. ओके, टोटल बोथ द साइड्स एंड टोटल विल बी 18,47,000 ऑफ बोथ द साइड्स. वी विल सॉल्व वन मोर क्वेश्चन रिलेटिंग टू दिस टॉपिक, प्रोपोर्शनेट कैपिटल. तो वी विल डू सी इलस्ट्रेशन नंबर 75. ओपन पेज नंबर 4.91, दिस इज इलस्ट्रेशन नंबर 75. This is illustration 75. Okay. The following is the balance sheet of A and B as at 31st March 2018, who share profits and losses in the ratio of 2:1. So there are two partners A and B who distribute profits and losses in 2:1. A new partner C is admitted. And new profit sharing ratio is A, B, C. Now there are three partners, that is 3:1. It is given 3/6, 2/6, 1/6. Balance sheet is given, overdraft, reserve fund, creditors, capitals, in asset side, debtors, less provision, stock, building, patents, machinery. You are required to prepare
revaluation account, partners capital accounts and balance sheet. So first of all you will prepare revaluation account. First adjustment, C brings in rupees 10,000 in cash as his share of goodwill. तो हम capital accounts में इसको देखेंगे. Second, provision for doubtful debts is to be reduced by 2,000. जब हम provision for doubtful debts create करते हैं तो debit में show करते हैं, अगर उसको withdraw करते हैं, return करते हैं तो credit में show करते हैं. तो record to the credit by provision for doubtful debts. Third, there is an old typewriter valued rupees 2600. एक पुराना typewriter है. It does not appear in the books. Books में है नहीं वो. Now it is to be recorded. So it is unrecorded asset. Record to the credit. Asset is increased by typewriter 2600. नेक्स्ट, पेटेंट्स आर वैल्यू लेस. पेटेंट की वैल्यू जीरो है, असेट कम हुई है तो डेबिट में. पेटेंट्स देखो बैलेंस शीट में 2000 के थे, नाउ वैल्यू इज जीरो टू पेटेंट्स. नेक्स्ट, 2% डिस्काउंट इज टू बी रिसीव्ड फ्रॉम क्रेडिटर्स. जो क्रेडिटर्स हैं उनसे 2% डिस्काउंट मिलेगी. ये इनकम है, इनकम हम क्रेडिट में रिकॉर्ड करते हैं बाई डिस्काउंट ऑन क्रेडिटर्स. अमाउंट ऑफ क्रेडिटर्स इज 20,000 एंड 2% डिस्काउंट. तो 2% ऑफ 20,000 इज 400. ओके, नाउ बैलेंस दिस रिवैल्यूएशन अकाउंट. टोटल 26 प्लस 4 3,000 एंड 2 5,000. राइट सेम टोटल हेयर. डिडक्ट 2,000, बैलेंस इज 3,000. तो टू प्रॉफिट ट्रांसफर टू ए बी. ओल्ड रेशियो 2:1. तो 2,000 1,000. ओके, नाउ प्रिपेयर कैपिटल अकाउंट्स. A, B, C. A, B, C. First of all, you will record opening capitals by balance BD. So capital balances are A, 40,000. B, 30,000. For revaluation profit, entry is revaluation account debit to A to B. A, B are credit, to record to the credit of A and B by revaluation account. 2,000 1,000. Now see balance sheet liability side. Reserve fund is given 12,000. To distribute in old ratio, reserve fund debit to A, B by reserve fund. So 12,000 distribute in 2:1, 8,000, 4,000. Okay. Now see adjustment number 1. See, the new partner brings in 10,000 in cash as his share of goodwill. So entry for this is bank debit to premium for goodwill. $10,000. And transfer this premium for goodwill to old partners in sacrificing ratio. So first calculate sacrificing ratio. Old ratio is given, new ratio is given. So sacrificing ratio is old ratio minus new ratio. A
ओल्ड शेयर इज 2/3 माइनस न्यू शेयर 3/6 एलसीएम 6 तो 4-3 दैट इज 1/6 बी ओल्ड शेयर 1/3 माइनस न्यू शेयर 2/6 6 2-2 दैट इज 0 इट मीन्स बी इज नॉट सेक्रीफाइसिंग तो वी विल क्रेडिट ओनली ए बिकॉज ओनली ए इज सेक्रीफाइसिंग तो सेकेंड एंट्री इज प्रीमियम फॉर गुडविल डेबिट टू एज कैपिटल अकाउंट 10,000 तो हियर एज क्रेडिट तो यू विल क्रेडिट टू ए 10,000 बाय प्रीमियम फॉर गुडविल ओके नाउ न्यू पार्टनर्स कैपिटल इट इज गिवन सी एडजस्टमेंट फर्स्ट ए इट इज गिवन ऑन पेज नंबर 4.91 सी ब्रिंग्स इन प्रोपोर्शनेट कैपिटल आफ्टर द फॉलोइंग एडजस्टमेंट तो सी इज ब्रिंगिंग हिज कैपिटल प्रोपोर्शनेटली तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल कैलकुलेट द क्लोजिंग बैलेंसेज ऑफ ए एंड बी टोटल ए एंड बी दैट इज 50,000-60,000 हियर 35,000 60,000-35,000 दीज आर द बैलेंसेज टू बैलेंस सी डी 60,000-35,000 तो कंबाइंड कैपिटल ऑफ ए एंड बी इज 60,000-35,000 दैट इज 95,000 दिस इज द कंबाइंड कैपिटल ऑफ ए एंड बी नाउ कैलकुलेट टोटल कैपिटल ऑन द बेसिस ऑफ ए एंड बी तो दिस 95,000 कैपिटल इज 4/5/6 शेयर क्योंकि जो नया पार्टनर है सी उसका शेयर है 1/6 टोटल शेयर इज 1 तो बैलेंस अमाउंट इज 1-1/6 दैट इज 5/6 तो दिस कैपिटल रुपीज 95,000 इज फॉर 5/6 शेयर तो टोटल कैपिटल विल बी इनटू 6/5 तो दिस इज द टोटल कैपिटल ऑफ द फर्म एंड सी विल ब्रिंग हिज शेयर सी शेयर इज 1/6 तो कैलकुलेट सी शेयर हियर तो सी शेयर विल बी इनटू 1/6 दैट इज 19,000 तो सी विल ब्रिंग हिज शेयर अमाउंट इज 19,000 एंट्री इज बैंक अकाउंट डेबिट टू सी कैपिटल तो रिकॉर्ड टू द क्रेडिट ऑफ सी बाय बैंक 19,000 ऑल्सो टेक द बैलेंस टोटल 19,000 ईयर ऑल्सो 19,000 तो टू बैलेंस सीडी 19,000 तो इन दिस वे यू विल कैलकुलेट प्रोपोर्शनेट कैपिटल ब्रॉट इन बाई न्यू पार्टनर नाउ एट लास्ट प्रिपेयर बैलेंस शीट सी द बैलेंस शीट फर्स्ट टेक लायबिलिटी साइड बैंक ओवरड्राफ्ट इज गिवन दैट इज 15,000 बट द न्यू पार्टनर सी ब्रॉट इन 10,000 फॉर गुडविल एंड 19,000 फॉर कैपिटल सी हियर बैंक अकाउंट डेबिट टू सी इज कैपिटल प्लस टोटल 29,000 माइनस बैंक ओवरड्राफ्ट क्योंकि अब बैंक का बैलेंस पॉजिटिव होगा पहले वो ओवरड्राफ्ट था अब 29,000 सी लेके आया तो रिमेनिंग बैलेंस तो जो ओवरड्राफ्ट है 15,000 डिडक्ट रिमेनिंग बैलेंस इज 14,000 दैट इज पॉजिटिव बैलेंस तो यू विल रिकॉर्ड इट टू द असेट साइड कैसेट बैंक
ओके. नेक्स्ट रिजर्व फंड वी हैव डिस्ट्रीब्यूटेड. देन क्रेडिटर्स 20,000 उसमें डिस्काउंट मिली थी, 400 लेस कर दो. सो सन्ड्री क्रेडिटर्स 20,000 लेस प्रोविजन फॉर डिस्काउंट 419,600. नेक्स्ट कैपिटल्स यू विल सो क्लोजिंग कैपिटल्स 60,35,90. कैपिटल्स ए बी सी 60,35,90. ओके. नाउ सी असेट साइड. सन्ड्री डेटर्स 40,000. लेस प्रोविजन. देखो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेब्ट्स इज रिड्यूस्ड बाई 2,000. तो डिडक्ट 2,000 फ्रॉम प्रोविजन. तो 3,600 माइनस 2,000 1,600. रिमेनिंग 38,400. ओके. देन स्टॉक. तो नो चेंज इन स्टॉक. राइट इट सेम 20,000. देन बिल्डिंग 25,000. नो चेंज. बिल्डिंग इज सेम. देन पेटेंट्स. इट इज गिवन दैट पेटेंट्स आर वैल्यूलेस. तो इट्स वैल्यू जीरो. इट इज रिटन ऑफ. तो पेटेंट्स विल नॉट बी रिकॉर्डेड. देन मशीनरी. तो नो चेंज इन मशीनरी. राइट सेम 33,600. वन मोर असेट अनरिकॉर्डेड टाइपराइटर. तो यू विल रिकॉर्ड नाउ 2,600 टाइपराइटर. तो टोटल बोथ द साइड्स एंड इट विल बी इक्वल. तो दिस टोटल ऑफ बैलेंस इट इज 1,33,600. तो दैट्स ऑल. टुडे वी हैव डिस्कस्ड that new partner capital is not given, so he will bring his capital proportionately. So in next video lecture we will study the adjustment of capitals of old partners on the basis of new partners capital. So we will discuss this topic in next lecture. Till then, goodbye, have a nice day.